हेलो फ्रेंड, जय जगन्नाथ। आज मुझे देखी नुआ वर्षर ब्लॉगटा ये स्टार्ट कली। नुआ वर्ष 31 डे रु दिन रु स्टार्ट करी। 31 दिन आम जाइलु होटेल। देखु ये पुओ को पुआ आसला गोटे दिन एक्चुअली छुट्टी नाला। ता देह बहुत खराब था, सी जावाक भी राजी हो नाला। मुझे बहुत कष्ट नहीं कि होटेल जाक से दिन फरेनर भर्ती होते तो ताकू टे नहीं मुझे चाल टे से जमा जावाक इच्छा कर देह बहुत बहुत सीरियस थिला, माने बहुत खराब हो जाता। तो मेडिकल सर्टिफिकेट दे आनी गोटे दिन आउ से 31 रे मुझे नहीं होटेल। से आमर टिके स्टार्ट कलु। 2 दिन से रहा, 2 तारिख रे पलैला। तो ये देखो होटेल खाली फरेनर भर्ती। तो स्टार्टर मगई खाई मुझे सुटिंग कर पानी। ता मन पसंदर जहाँ से एक्चुअली बहुत भल पाए सब खाया पीवा को, किंतु एथरक से राजी हो नाला, ता देह भल नाला बोली। तो सरला एबे राति 12टा होगला, न्यू इयर होगला। तो एबे जाऊँ आम ठाकुर देखु समस्ते प्रेयर करचु आमर जयगुरु ठाकुर को, तो राधास्वामी ठाकुर को। तो ये 12टारे प्रथम आम प्रेयर कलु। तापर ये केक गोटे छोटा आनीचु। एक्चुअली आम साई कॉलोनी रे भी पिकनिक होता, कि मोर देह टी खराब था, ग्राइन प्रोब्लेम बाहर बोली मु गलिनी। गले थंडारे फेर थे मोर कान मूल जो लाइन पूरा फुली जाऊँगी, से गलिनी। एमती आम तो प्रति वर्ष एमती केक काटू घरे 2 पुओ मिसिकी। देखु ता भाई आसी से बहुत खुशी, एमती केक काटी देइथिलु। तो न्यू इयर रे मुझे गोटे भल जगह को नहीं, जोटा कि गोटे वाटरफॉल अच्छी। तो सेठी नहीं पुओ तो बिल्कुल राजी हो नाला, कि समस्ते जाऊँच। तो मुझे कहली चाल टे देखिक आसा केमती होती जगहटा। बहुत भल, आपन को बुलेबी। यहाँ रातिर केक कटा सरीगला। मॉर्निंग रे देखो जयगुरु मंदिर जाइलु। आमर यहाँ जयगुरु मंदिर अनुकूल चंद्र दीक्षा। तो बहुत सुंदर है मंदिर। से पूरा गले मन पूरा शांति हो जाए। ये देखो आम ठाकुर बाबा तो राधास्वामी जो आम दीक्षा नहीं, बहुत सुंदर मंदिर। तो ये देखु से प्रथम आमर गुरु सी तो दर्शन कलु। तापर आम टे गलु शिव मंदिर। ये देखो मंदिर आपन को देखा केते सुंदर है, मन पूरा शांति हो। तो जीवन में निहाती गुरु को ही दरकार प्रथमे। ये देखो बहुत सुंदर है मंदिर। तो से कहली आपन को देखी बोली। तापर आम गलु शिव मंदिर। शिव ठाकुर को टे दर्शन कलु। से पाखे अच्छी से ठाकुर को दर्शन करदेलु। दर्शन कलापर आम जाइलु। ये भी देखो एटिकार सीनरी भी बहुत बढ़िया होती। ठाकुर को दर्शन, मंदिर भी प्रबल भीड़ था। न्यू इयर जेहेतु से प्रबल भीड़ था, कारण माने नुआ वर्ष 1 तारिख। तो समस्ते माने ठाकुर को दर्शन करके वर्षटा जाक केमती भलर कटू समस्त बोली दर्शन करने आसते। आम जाइलु। वर्षकटा जगह समस्त भलर कटू, समस्ते भलर रुहतु। खाली निज डाकिले हेनी, दुनिया समस्ते भल रहा आम भी भल रहा। 2 दिन जीवन कहार केतबेले कौन हम किए जानना, किंतु यहाँ मिछ मायार संसार। एठी तो माने मनीष मनीष को चिन्हवा भी बहुत कष्ट। यहाँ जेहेतु कली जुग, से निजे भल रही दुनिया भल, निजे समस्ते भल रही ही भल। तो समस्त प्रेयर कर समस्ते भल था। देखो मंदिरटा केते सुंदर है। तो ये दर्शन करके आम तापरे गोटे वाटरफॉल अच्छी से नहीं पुओ को। सेटा रायगड़ा ठू लगभग हम 34 किलोमीटर गोटे गाँ, जोटा कि गला बेलू बहुत सिनेरी, पहाड़िया जगार बहुत सिनेरी थाए। से शूटिंग करानी ना आपन को देखी था। बहुत सुंदर है से जगहटा जो वाटरफॉल अच्छी। से जगहटा नाला दुर्गापाड़ू, बहुत सुंदर है। रायगड़ू से 35 किलोमीटर, 34-35 किलोमीटर भीतर हम। ये देखो कार आम चलु ए जावाई। तो ये गलु बाटर मुझे बेसी शूटिंग कर पारे जाऊँगी। तो सेटा माने पहाड़ दे कि जावाक पड़ो। बहुत जन ये बहुत पिकनिक करती। ये देखु गाँ लोक माने बहुत परिष्कार कर रही। गाँ लोक मतलब आदिवासी लोक माने
बहुत परिष्कार परिच्छन्न रहती। ये सब देसी जिनस मिले एमती पहाड़ तो पार उठी बाटर बाटर बहुत सीनेरी अच्छी जो सुंदर जगह अच्छे तो मुझे गुड़ा सब सुटिंग कर पारे भर बस कर तो मुंडटा भी टे बुलाऊला घाटी रास्ता जेहेतु थिला बेसी बाट नहीं 35 किलोमीटर देखो ये पहुँची गलु बहुत जन आसते पिकनिक करने को जगह बहुत बढ़िया बहुत शांति। आपण भी जदि किए रायगड़ा आसुँच तो वाटरफॉल जातु बहुत सुंदर जगहटा देखिए देखते एमती चढ़ी चढ़ी आहरी से भितर को जावाक पड़ो ता भितर जाइए अच्छी पहाड़ पहाड़ भितर जंगल पहाड़ किंतु व्यू गुड़ा बहुत सुंदर होती देखते आम पहुँची जाइए भितर पूरा पत्थर पहाड़ भितर बहुत जन ये गाधोले बहुत सुंदर लगुला जगहटा ये देखु सब एमती बहुत सुंदर होती मैंने के आसिले जातु देखु बहुत बढ़िया होती तो मु तो देखी नी समस्ते जाती तो आमर होता पार्लर पिकनिक होता कि मुझे जापार नी मोर तो प्राय समय माने देह खराब हुए शीत दिन तो बेसी हुए तो शीत दिन होता समस्त जाते मोर से भी देह खराब होता मुझे जाई नी तो भाविली जी पुओ को भी बिल्कुल इच्छा नाला कहला आहरी देह खराब हो नेक्स्ट 2 तारिख से जीव हॉस्टल पुणी थे हॉस्टल एकुटे रही देखा शुणा करने भी नथिबे ना तो ये देखो कितने सुंदर लगुच सीनेरी गुड़ा ये जो पानीटा पड़ुची तले अल्प जगह अच्छी ये समस्त गाधुआती गाधो थे से दिन ये देखो बहुत सुंदर होती जगह ये देखो से तले से जो पत्थर गुड़ा अच्छी केते जन से छिड़ा गाधोचंद ये पुओ आ हजबैंड से जाइए पाखक तो फटो फटो उठाऊँ मुझे एक्चुअली से भितर को जापारे कारण मोर टे प्रोब्लेम अच्छी मुझे चढ़ी जापरि मुझे दूर जहाँ देखिली तो ये देखो पिकनिक सब कर भी सब खाଇବା जिनस नहीं जाइलु गोटे जगह बसिकी ये सब खाईदेलु तो आसिलु तो फ्रेंड्स मैंने वीडियोटी भल लगे निश्चय सब्सक्राइब करदे आदि रायगड़ा जी अच्छा दुर्गापाड़ देखी ना तो जातु 35 किलोमीटर आदि जी न देखी रायगड़ा आसते जातु व्यू गुड़ा बहुत सुंदर सीनेरी गुड़ा बहुत सुंदर तो रोचे फ्रेंड देखा करी आ गोटे वीडियो भगवान करंतु समस्ते भलरे खुशी रे नुआ वर्ष तो एंजॉय करेंगे वर्षकटा जगह समस्तंकर एमती भलरू भलरे हस खुशी रे समस्तंकर कटि जाऊ तो रोचे फ्रेंड जय जगन्नाथ। किसी चिंता करूनी ठाकुर बाबा अच्छा है।